all the plastic processors who are connected today with us live, a gracious welcome to all. One small virus we can't even see has made us realize how insignificant we are against the nature. Even the most developed countries could not stop falling economy, healthcare chaos, and unemployment for the millions. It is the right time where this conversation will bring a breath of fresh air and enlighten us with inner strength. Not only it will give solution, but also solace. I request Ms. Nidhi Verma to introduce the panel. Nidhi created and runs Allied Plus Business Services, which organizes the top-ranked conferences in the petrochemicals and plastic industries globally. Nidhi also runs the very popular YouTube channel, which is the voice of the industries. Nidhi. Thank you, Dhruv. One of the things this pandemic has done is highlighted the role of plastics, and this time in a good way. We all have a renewed appreciation for plastics, which has been a savior, especially in pharma and healthcare fields. This is evidenced by the growing use of PPE, masks, caps, sanitizer containers, blood bags, and other critical hospital equipment. We also appreciate more the role of plastics in food packaging and personal care, as we have become more conscious of hygiene. Now, we are all thinking together of waste management. But above all, it has made us ask questions of ourselves and how we run our businesses, our relationships with our family and our friends, our relationships at work, and that at professional fronts. We have with us today some of the most illustrious names from my industry, covering various segments, including raw material, machinery manufacture, automotive molding, household, wire and cable, pipe manufacture, and packaging. Most of them are in the essential category, and their operations have been running throughout the lockdown. It's my honor and my privilege to get the opportunity to moderate this very important panel. Dhruv? Knowing a bit about Gurudev and Foundation will be captivating. So one aspect we all are aware is awakening spirit. Through various courses and spiritual technique, individuals are being touched with inner peace and joy. And these inspired individuals then contribute in transforming million others via global service projects. Jyot se jyot jale. So we all know the value of self-motivated people in any organization. And the best living example is here. Sir, kaise hain sab? Pranam, Guruji. Guruji, pranam. Guruji, I take this Guruji, opportunity. Pranam. I take this opportunity to welcome you on behalf of Plastic Fraternity. Plastic is highly used and most abused. Material which is used from baby's bottle to the last breath on ventilator. In India, we have total 35,000 plastic companies employing 4 million people. And today, thousands of them are connected with us live. Gurudev, we all are honored to have you with us. Request Ms. Nidhi Verma of Allied Plus to introduce the panel. Respected Guruji, Sadar Pranam. Our hearts are so full of abundant joy today to be fortunate to have your audience and actually get to speak to you. You have tirelessly been addressing all throughout this lockdown, continuously restoring the belief and strength that all of us needed so much. Through your daily sessions, you have bestowed the calm and peace that was so required to heal internally and rebuild outside. These industry leaders, Guruji, represent our plastic industry. What they ask are questions on matters that range across a variety of topics, but come back to humanity and coping with the new world order. Honorable Guruji, with your blessings, we begin our session. Yeah, we yeah. have seven panelists. Okay, Guruji. We have seven panelists
who shall submit their questions to you one by one. And with your permission, I'll briefly introduce them. First, we have Mr. S.J. Taparia, Executive Director of the Supreme Industries with 7 business divisions and 25 plants. 14,000 members, Guruji, are a part of the Supreme family, directly and indirectly. They are one of the largest polymer processors of India, making a wide range of plastic products. Their group of company also makes styrene-related polymers, Guruji. Dr. S.N. Kabra, a co-founder of Coalsite Group, which includes Plastic Blends, Kabra Extrusion, Coalsite, and Maharashtra Plastics. Interestingly, Guruji, he is currently serving as national president of Ekal Shri Hari, which is running over 70,000 Sanskar Kendras, along with over 1 lakh Ekal Vidyalayas in tribal India, Guruji. Inder Jaisinghania, chairman of Polycab, India's largest wire and cable manufacturing company. Polycab India has developed a strong distribution network across India, serving more than 1 lakh retail outlets. Then we have Sandeep Engineer, who has revolutionized CPVC in India, Guruji. Founder of Astral Pipes with over 11 plants, Sandeep has aggressively acquired plants in America, UK, and also in India. He's very aggressive in marketing, Guruji, and has revolutionized the Indian plumbing industry. Kamal Jain is the MD of KLJ Polymers and Chemicals, and also handles HR and exports verticals. KLJ is the market leader for plasticizers and polymer compounds. He has been serving the industry for the last 25 years. And then we have Mr. Suresh Gupta, who was the CMD of India's premier flexible packaging company, PPL, now Huhtamaki PPL. He led the company to be known globally for its world-class products, innovation, and knowledgeable workforce equal to the best globally, Guruji. Then we have our very popular Dr. A.K. Tyagi, who is heading Haldiram Group of Companies as ED since 2006. He is responsible for production, sales, marketing, R&D, production innovation, diversification, and expansion of the ethnic snacks and foods we all know Haldiram for. He was recently received Food Industry Icon Lifetime Achievement Award from ET Now. That were our panelists, Guruji. And now I'll request Shri S.J. Taparia, ED Supreme Industries, to put his questions for Guruji. S.J. sir. गुरुदेव आपको प्रणाम करता हूँ नमस्कार महेश जी गुप्ता और ध्रुव के साथ मुझे दिल्ली और मुंबई में आपसे मिलने का सौभाग्य मिला है ध्रुव एफर्ट्स वी ऑल प्लास्टिक प्रोडक्ट मेकर्स आर गेटिंग एन अपॉर्चुनिटी टू इंटरेक्ट विथ यू आई थैंक यू गुरुदेव माय फर्स्ट क्वेश्चन इज We all are passing through a challenging time, a challenging period of unprecedented uncertainty. Fear and inertia has set in during lockdown period. Now opening of phase one has started. How can we get back to the old optimism and resilience at the earliest? इसमें तो सबसे पहले ये विश्वास रखना पड़ेगा वी हैव टू कीप द फेथ बिकॉज दिस इज अ टाइम बिफोर यू गो हाई अप इन द बिल्डिंग यू डिग डीप डाउन ऑन द ग्राउंड यू गो फॉर फाउंडेशन सो दैट द बिल्डिंग कैन बी टॉलर द सेम वे This disaster is calling for a new beginning. नए ढंग से चीजें शुरू होगी उसके लिए ये एक मान लीजिए एक समतल कर देते हैं ना जब जमीन को समतल कर देते हैं ऐसा ये हो गया है We have to remind people what happened in Germany. After war, the whole country was devastated. And then see how nicely they built the country back. I say, ये जो परिस्थिति है इससे हमें जोश के साथ बाहर आना है यहाँ अभी बैठ के रोने का समय नहीं है युद्ध में जोश को ही जगाना पड़ेगा ज्ञान और जोश दो हो, होश के साथ जोश हो तो ये क्राइसिस को हम अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं
very insightful answer you gave. My second question is, what steps should the business community take along with the state governments to ensure that migrant workers feel safe and secure and are treated with dignity once they come back to earn their livelihood? Yeah. First of all, we had to alienate the fear in the minds of the migrant workers. Only then they will come back to cities. We have to, these people have to, talk to them, talk to the migrant workers, assure them all be well, you come back. When they come back, we have to see that they keep this hygiene, social distancing, all these norms are followed. Of course, this all of you are anyway doing, the fact is you are doing. Now we may have to do a little more, a little extra carefulness in that thing, and also boost their immune system. See how we can boost the immune system of our worker so none of them fall sick. Now, I would want the government also to give a helping hand to the industry, whatever the industry is requiring, wanting. Maybe give them a cut in the GST or help them out to do in whatever manner. The industry need to be encouraged, supported to survive and to grow to bigger heights. Thank you. Guruji, we highly appreciate your guidance and very practical one at that, that helps us in our day-to-day matters nowadays. Now I bring in Dr. S.N. Kabra, who's the co-founder of Coalside Group. Your address with Guruji now. Gurudev, sadar pranam. Anji. After total ban on single-use plastics, a large number of plastic processors have been passing through a very difficult situation and have been fighting for their survival. Then suddenly, you have to face lockdown and business is totally paralyzed. But under lockdown, government is asking the employers to pay full wages to their employees, even when factories are not working, which they are not able to do so. Of course, government is also right in asking them to do so from the workers' perspective. So what they should do, what is Gurudev's advice for them? Yes, we have to find a middle path wherein the workers also get some help, they get the money. At the same time, the company also survives. You know, khali bartan se to nahi ho pata hai na. Phir jo vriksh sabko phal de raha hai, wo vriksh zinda rahe, tabhi to phal dega. तो जिस वृक्ष से लोगों की जीविका चल रही है उस पेड़ को कदर करना बहुत आवश्यक है. तो इसलिए आप लोगों को अपना ये जो तकलीफ हो रही है, इफ इट इज कटिंग अ कॉस्ट, ओके, दैट इफ इट जस्ट टेक्स अ लिटिल पोर्शन ऑफ योर प्रॉफिट यू विल नॉट माइंड. बट इफ इट इज कटिंग इनटू द आई मीन इफ इट क्रिएटिंग लॉस टू द फैक्ट्री, then it will be difficult to survive. Then you will go into a spiral. 2 mahine ka de dijiye, fir 4 mahine dijiye, fir 5 mahine dijiye. Karte karte fir niche ka spiral mein hum chalne lagte hain. Industry ko survive hona mushkil ho jayega. In mamlon mein aap logon ke voice bahut avashyak hai. Aapko ye dekhiye, kai baar bureaucrats ko koi business ka anubhav nahi hota. वो डिसीशन अपने कुर्सी में बैठ के फाइलों को देख के करते रहते हैं. तो
तो उनको आपकी फीडबैक की बहुत आवश्यकता है। तब आप ये कहेंगे कि देखो भाई, हमारा प्रॉफिट तो हम शेयर करने के लिए तैयार है, मगर हमारा लॉस हो रहा है, तब वो आपको उसमें मदद करना ज़रूरी है। तो इस तरह की कोई क्राइटेरिया लेके आएंगे तो मुझे लगता है इसमें वर्कर्स वो जो कह रहे हैं सही है, वर्कर्स को तो पैसा देना ही है, नहीं तो डेली वेज वर्कर्स कहे सर्वर कैसे करेंगे। एट द सेम टाइम जो इंडस्ट्री जिसको और आगे जीविका, इतने लाखों लोगों का जीविका चलाना हो, उस इंडस्ट्री के भी हाथ थामना पड़ेगा ना, उस इंडस्ट्री का हाथ थामने के लिए भी आगे आए, उसका भी समझें, मैं ये कहूँगा। गुरुजी आप इतनी सरलता से इतने मुश्किल प्रश्न का आंसर देते हैं कि हमारे दिमाग में जो इतना कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है इतनी देर से, इंटरनल एक्सटर्नल, उसके समय सब समझ आ जाता है कि आगे क्या करना है। थैंक यू सो मच। एंड नाउ आई वुड लाइक टू वेलकम आवर लीडर मिस्टर इंदर जयसंगानिया, चेयरमैन पॉलीकैप, फॉर हिज क्वेश्चन विद गुरुजी। नाउ एक बात है, मैं ये कह रहा था कि आपकी जो ये जो एसोसिएशन है, आपके एसोसिएशन के थ्रू आप लोगों को बार बार अप्रोच करना पड़ेगा, एक दो इंडस्ट्री जस्ट्री जाके बात करें तो चलेगा नहीं, पूरे समुदाय आप लोग जाके कंसर्न ब्यूरोक्रेट से मिले, ऑफिसर से मिले, उनको इंसिस्ट करें, उनके सामने फैक्ट्स एंड फिगर रखें, मेरे ख्याल से वो लोग सही से प्रेजेंट करेंगे। और जो वो लोग सही सही प्रेजेंट करेंगे अपने मिनिस्टर्स को, वो तो मिनिस्टर तो हाँ बोलते ही हैं, ब्यूरोक्रेट्स की बात सुनते ही हैं। यहाँ पर हमको दिखता है गैप है, इंडस्ट्री एंड ब्यूरोक्रेट्स के बिल्कुल बीच में बड़ा गैप नजर आता है हमको। इसी वजह से भारत के इंडस्ट्रीज में काफी कुछ या बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स तो हम लगा रहे हैं, पर वो प्रोजेक्ट कार्यान्वित होने पे, सक्सेसफुल होने में कहीं ना कहीं अड़चन हमको दिखता है। मैंने तो पहले दिन अपना मन बना लिया कि हमारे को अपने कैलेंडर से 2021 निकाल देना चाहिए। चीजें हैं हमको संभालनी जरूर है, जो चीज आई है उसको फेस करना है, कोई घबरा के फायदा नहीं है। हम हिम्मत से काम करेंगे, सबको मोटिवेट करेंगे, सबसे मदद देंगे और अपनी टीम को चलाएंगे, और उसमें आप ही निकल जाएगी जितने भी टाइम है। हम एक साल समझेंगे, एक साल कंपनी ने नहीं भी कमाया, खाली उसका कैश फ्लो खराब नहीं होना चाहिए। कैश फ्लो खराब होता है तो हमें अपने जितना भी स्टाफ है उनको खुले दिल से बोलना चाहिए कि हमारे को आपकी मदद चाहिए, हम आपका इतना पैसा काटना चाहते हैं बिकॉज ऑफ दिस रीजन। बाकी तकलीफ नहीं आएगी, जो भगवान ने किया है, जैसे आपकी कृपा होगी तो ये भी दिन निकल जाएगी। नहीं ये सही बात है, ये टेम्पररी समस्या है, अब दो ही महीने में इतना सारा वो हो चुका है, दो तीन महीने में, मगर हमारे पास इतना रिजिलियंस है, इतना शक्ति है, हम संभाल लेंगे, हमारी इंडस्ट्री सब संभल जाएगा। और जैसे आपने कहा एक साल का निकाल दे इसमें से, ऐसे ही सोचना चाहिए, प्रॉफिट इस साल में नहीं आने वाला है, और मगर आगे चलाते जाना चाहिए। और जैसे आपने कहा, मैं भी पूरे सहमत हूँ, लोगों के साथ अपना शेयर करके चलना चाहिए। देखो भाई ऐसा है, हम इतना ये कर पाएंगे, ये कर पाएंगे, कोई बोनस वोनस कुछ नहीं, इस साल ऐसे चलेगा। लोग समझते हैं, समझदार हैं लोग इन मामले में। नहीं वैसे भी पॉजिटिव माइंड लेके चलेंगे तो ही चलेगा, भगवान की कृपा है। सब लोग हम लोग ने बहुत अच्छे टाइम देखे हैं, ये टाइम तो कुछ नहीं है, ये भी निकल जाएगा। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। गुरुजी आपके एनकरेजमेंट से हमें जो हम सोचते हैं उसका रास्ता एकदम क्लियर हो जाता है, जैसे कुछ घाव के ऊपर आपके शब्द जो होते हैं वो एक बाम लगा देते हैं गुरुजी। कितने भी हमने आपके सब सेशंस देखे हैं। अब आई वुड रिक्वेस्ट मिस्टर संदीप इंजीनियर
एस्ट्रल पाइप्स, आप अपने प्रश्न गुरुजी के समक्ष रखें। संदीप जी। गुरुजी नमस्कार। नमस्कार। मेरा एक सीधा सवाल है कि ये पेंडेमिक से हम ह्यूमंस को एक दूसरे निकल गया है। हम कहते हैं, हम घर आते हैं, हम कहीं शॉपिंग में जाते हैं तो पूरी दुनिया बीमार लगती है। हमको इतना फियर हो गया है एक दूसरे को मिलने से, काम करने से, शॉपिंग में जाने से। घर में कोई फैमिली मेंबर बाहर जाके आया तो लगता है कि भाई वो कोविड लेके तो नहीं आया। हमारे साथ जो हमारे सर्वेंट्स काम कर रहे हैं, हमको हेल्प कर रहे हैं, वो सब पे एक दूसरे पे ह्यूमन ने ह्यूमन का ट्रस्ट खो दिया है। तो इसके लिए आपकी आप समझा सकते हैं हम सबको कि हमारे माइंड को कैसे ट्रेन करना चाहिए, क्योंकि ये सारा खेल माइंड का है और माइंड इतना विचलित हो गया है ये सब होने से कि उसको कैसे हम ट्रेन करें और कैसे हमारे माइंड को समझाए कि ये नए ऑर्डर से कैसे जिया जाए और ह्यूमन में अपने एक दूसरे को कैसे ट्रस्ट वापस गेन करे और ऐसी दुनिया फिर से बने। तो देखिए ये भाई तो कुछ समय रहने वाला है, लोगों को बाहर जाने के लिए डर लगेगा और लगता रहेगा और मुझे तो नहीं लगता तुरंत ये समाप्त हो जाएगा। एक डेढ़ साल तक तो ये चलेगा, पर उसके भीतर भीतर यदि आयुर्वेद में और एलोपैथी में इसके लिए कोई वैक्सीन दवा निकला जाए फिर ये डर नहीं रहेगा। देखिए कोल्ड भी ऐसे कॉमन कोल्ड है, फ्लू है, कितने लोगों को फ्लू होता है तो बाहर जाते किसी के संपर्क में आते तो फ्लू हो जाता है लोगों को। ऐसे ही ये भी एक है, मगर इसका अभी तक दवा नहीं है इसीलिए बहुत भय सब जगह फैला हुआ है। एक बार इसका दवा का पता चल जाए फिर भय निकल जाएगा, मगर तब तक क्या करें। मैं ये कहूँगा अपना इम्यून सिस्टम बढ़ाइए, इम्यून सिस्टम को मजबूत रखिए एक बात। दूसरी चीज है मन से भय जाने के लिए ध्यान करें, मेडिटेशन करने से, क्रिया सुदर्शन क्रिया वगैरह करने से हमारा इम्यून सिस्टम 5 गुना बढ़ जाता है और इतना मजबूत रहता है। यदि मन मजबूत रहे तो फिर शरीर अपने आप मजबूत हो जाता है, यदि मन कमजोर हो तो शरीर भी कमजोर पड़ने लग जाता है। तो इसलिए मन को मजबूत करने के लिए हमें प्राणायाम और ध्यान अवश्य करना चाहिए। थोड़ी थोड़ी देर ध्यान करेंगे तो हमारे शरीर में नेचुरली वो इम्यून सिस्टम मजबूत होता जाएगा। वैसे फिर मैं ये कहता हूँ सफेद चीनी बंद करना चाहिए, शुगर चाय में चीनी लगा के हम पीते ना, 1 चम्मच चीनी हमारा इम्यून सिस्टम को 2 घंटे तक डाउन कर सकता है, 50% आधी हो जाएगी हमारा इम्यून स्ट्रेंथ 1 चम्मच चीनी से 2 घंटे के लिए। फिर धीरे धीरे और 2 घंटे लगता है उसको नॉर्मल होने में, तब तक 4 घंटे में हम दोबारा पी लेते हैं चाय। तो चाय पीना ही हो हर्बल चाय पी लीजिए और चीनी ना उपयोग करें, मधु शहद उसमें डालिए, गुड़ डालिए। गुड़ से नहीं होता इम्यून सिस्टम डाउन, सिर्फ व्हाइट शुगर से होता है। तो ये मैं सबको बार बार कह रहा हूं। फिर एक और चीजें हैं अपना इम्यून सिस्टम को मजबूत करने के लिए, हल्दी। हल्दी बेस्ट वायरल एंटीवायरल वायरल है और हम भारत में इतना ज्यादा नहीं फैला, इसका कारण भी ये है हम सब हल्दी का प्रयोग करते हैं घरों में। तो मैं ये कहूंगा इन परिस्थिति में, और हल्दी के साथ जब तक थोड़ी सी काला मिर्ची नहीं पड़ती है हल्दी शरीर में अब्सॉर्ब नहीं होता, इसलिए थोड़ी सी काली मिर्ची के साथ हल्दी जरूर लीजिए। हल्दी की टैबलेट्स मिलती हैं आजकल, वो ले लें या दूध में या किसी भी तरह से हल्दी सुबह शाम
लेते जाएं या तीन सुबह दोपहर शाम ले लें, इससे भी हमारा रोग निरोधक शक्ति बढ़ जाता है और एंटीवायरल प्रॉपर्टी होने के वजह से हम उसके कैरियर भी नहीं बनते हैं। तो इतना सब के बाद तो मैं ये कहूंगा, ईश्वर पर अटूट विश्वास रखने का ये समय है। भगवान ने इसीलिए ऐसा परिस्थिति पैदा करी लगता है कि अरे भाई कम से कम अब तो अंदर जाके देखो, अब तो जीवन कितना क्षणिक है ये देखो, अब तो ये देखो मैं आपके भीतर हूं, कहां आप खो गए दौड़ते दौड़ते दुनिया में, अब थोड़ा ठहर जाओ, रुक जाओ। ये प्रकृति हमको संदेश दे रही है, इसलिए इस परिस्थिति की जो लाभ भी उठाएं और इस परिस्थिति से आगे जो एक रोशनी दिख रही है प्रगति के लिए, उसको भी रिकग्नाइज करें, तो हम एकदम सही ढंग से सही रास्ता हो जाएगा, मन भी एकदम मजबूती से आगे बढ़ेगी। गुरुजी ये जो आप प्रस्थान दे रहे हैं हमारे सब लीडर्स को, ये इसलिए बहुत जरूरी है क्योंकि करोड़ों लोग इन लीडर्स से जुड़े हैं, उनकी रोजगारी इन लोगों के अंडर है। तो इस जो क्राइसिस का सिचुएशन है, इससे ये हमारे लीडर्स सब अपने हाईएस्ट पोटेंशियल पे पहुंचे और रोल मॉडल बने, ताकि इनसे जितने लोग जुड़े हैं उनका जीवन इस प्रॉब्लम से निकल जाए। गुरुजी सो आपका बहुत धन्यवाद। नाउ आई वुड ब्रिंग इन मिस्टर कमल जैन, एमजी केएलजी पॉलीमर्स एंड केमिकल्स, टू शेयर हिज क्वेश्चंस विद गुरुजी। प्रणाम गुरुजी। हाँ कमल जी। गुरुजी मेरा सवाल अभी करंट परिस्थिति से जो हम गुजर रहे हैं उसका उससे अलग है। एक सवाल मेरे जो दिमाग में काफी टाइम चल रहा है कि जो मुझे लगता है कि आपसे उसका जवाब बहुत बढ़िया तरीके से मिल सकता है। हमारे एक मानव जाति में ये एक परसेप्शन है कि इंटेलिजेंस चेन में हम लोग सबसे ऊपर हैं, निर्वाण के हकदार खाली हम लोग एक मानव जाति है, और जानवरों का इसमें कोई, जानवरों का जो निर्वाण का रास्ता वो बंद हुआ हुआ है, जबकि हम लोग देखते हैं कि जानवरों में भी एक सामाजिक भावना, एक साथ मिलके रहना, एक समाज के रूल्स, आपस में इमोशनल बॉन्डिंग की कोई कमी नहीं है। उसके एग्जांपल अपने आजकल बुक्स में पढ़े या फिर नेशनल ज्योग्राफिक चैनल में देखे तो बहुत हमारे को बहुत अनगिनत मिल जाते हैं। तो ये कितना सच है कि ये इंटेलिजेंस और निर्वाण पे खाली मानव जाति का ही राइट है, बाकी जानवरों का उसमें नहीं है? ये पूरी दुनिया में बुद्धिमत्ता है, इंटेलिजेंस इज देयर। इंटेलिजेंस नहीं होता तरह तरह के फूल, तरह तरह के पत्ते, तरह तरह के जानवर हो ही नहीं सकते। हम समझते सिर्फ अपने ब्रेन में ही इंटेलिजेंस है, ये भूल है। इंटेलिजेंस जो है वो प्रकृति में है और प्रकृति का एक अंग है हम, और हमारे में वो ज्यादा झलकता है और ज्यादा वो नजर आता है, ये तो है। पर एक विशेषता मनुष्य जाति में है, मनुष्य ये अनंत को जान सकता है, बाकी प्राणी अनंत को नहीं जान सकती है, और प्रकृति का पूर्ण रूप से उपयोग मनुष्य कर सकता है, जैसे चाहे वैसे, ये अन्य प्राणी नहीं कर सकते। इसका मतलब ये नहीं है उनमें इंटेलिजेंस नहीं है, बहुत है उनमें भी इंटेलिजेंस। अभी जब सुनामी आया तो सारे हाथी ये सब जानवर, इनको 48 घंटे पहले ही पता चल गया। वो लोग उस वो किनारे से, समुद्र के किनारे से सब पहाड़ों में चले गए, कई जानवर, कई पक्षियां। सो प्रकृति बड़ी संवेदनशील है, प्रकृति जीता जागता है, ये जीता जागता हुआ एक शक्ति है। हम इसको एक मृत शक्ति मान लेते हैं, ये विदेश के जो पाश्चिमात्य जो उद्बोधन है उसमें चलते हुए हम समझते थे कि प्रकृति सब यांत्रिक है, सब मरा हुआ है। ऐसा नहीं है, आजकल
लोग इसको रिवाइज कर रहे हैं, पूरा यूनिवर्स को इट्स वन ऑर्गेनिज्म बोलते हैं. द होल अर्थ इज वन ऑर्गेनिज्म एंड इट इज इंटेलिजेंट ऑर्गेनिज्म. तो ये बात हमें, इसलिए हमारे देखो पुराने गुरु ऋषि मुनि तीर्थंकर सबने कहा प्रकृति में जीव है, हर चीज में जीव को उन्होंने देखा. और ध्यान का इसीलिए महत्व बहुत दिया, ध्यान करिए. ध्यान करने से हम उस सत्ता से, आत्म सत्ता से जुड़ जाते हैं. तो गुरु जी, क्या निर्वाण पाने के लिए एक जीव का मानव होना जरूरी है या फिर जानवर भी निर्वाण पा सकते हैं? नहीं, निर्वाण के लिए मनुष्य योनि की आवश्यकता है. निर्वाण के लिए जानवर भी मनुष्य योनि पाके ही निर्वाण पा सकते, वो सिर्फ मनुष्य योनि को संभव, मनुष्य योनि में संभव है. धन्यवाद. सुरेश जी, अब आपका बारी है गुरु जी से प्रश्न पूछने के. मिस्टर गुप्ता, ओके या प्रणाम गुरु जी. गुरु जी, माय क्वेश्चन हैज बीन ऑफ एम्पल डिस्ट्रेस टू मी, पर्टिकुलरली व्हेन आई लुक फॉरवर्ड टू अ वर्ल्ड वेयर माय ग्रैंडचिल्ड्रन would have to grow and prosper, help each other and help the planet. The question is, a lack of humanity and sanity caused the terrible distress of migrant workers. Even otherwise, hundreds of millions of our fellow citizens live in miserably abject poverty. The rich, the middle class, and those in public service largely do not relate to the extremely poor, who are in hundreds of millions. What can we do to bring about a major positive change in this attitude? That is exactly what we are doing. You know, making people to be more sensitive, making them understand the value of love, compassion, togetherness and service. Jiska dil khil jata hai, wo sahayata sabka kari leta hai. Aur jab apne dil mein sikur leta hai, sikur ke baith jata hai, when he is not blossoming within, when he is not confident about himself or herself, then how can you even expect them to help others? See, there is a joy in getting. That is an infant joy. But there is a joy in giving, which is a mature joy. So people have to move from an infant joy to mature joy. That can only happen through spiritual awakening. So इसलिए हम कहते हैं कि सबको तुम लोग मेडिटेशन करो, ध्यान करोगे तो स्ट्रेस चला जाएगा, दिल खिल जाएगा, बुद्धि तीक्ष्ण होएगी, इंट्यूटिव अवेयरनेस रहेगा, फिर आत्मनिर्भरता जो अभी कह रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, आत्मनिर्भर होना. आत्मनिर्भर वही व्यक्ति हो सकता है जिसमें विश्वास है, आत्मविश्वास है. और आत्मविश्वास और जोश ये सब जगाने के लिए आध्यात्मिक ज्ञान और ध्यान की आवश्यकता है. देखिए, महात्मा गांधी देश को जोड़े तो सिर्फ पॉलिटिकल लेक्चर देके नहीं जोड़े थे, वो सत्संग करते थे प्रतिनित्य. जहाँ भी गए वहाँ सर्वधर्म की संभाव ऐसे करके सत्संग करते थे. रघुपति राघव और राजा राम गीत गाते थे, पूरे समूह को संगीत में ले जाते थे. तब जाके एक मोमेंटम बनी हमारे देश में. ये देखा गया हम सब भावुक लोग हैं, वी आर वेरी मच इन द फीलिंग. अनलेस द फीलिंग इज इनवोक्ड, नथिंग हैपन्स.
सो कुछ विध्वंस करने के लिए भी फीलिंग्स इन्वोक कर लेते हैं, भावनाओं को भड़का देते हैं, ऐसे अच्छा काम करने के लिए भी भावनाओं को हमें उत्तेजन देना पड़ेगा, प्रोत्साहन देनी पड़ेगी। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि सब जगह हर फैक्ट्री में भी यदि प्रतिनित्य मील्स एंड मेडिटेशन ये कर दें, दोपहर में 20 मिनट सब बैठ के गाइडेड मेडिटेशन, मैंने बहुत सारे गाइडेड मेडिटेशन बना के ऐप में डाला है, 20 मिनट गाइडेड मेडिटेशन, उसमें कुछ करना नहीं, सुनते रहना पड़ेगा, थोड़ी देर सुनते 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 5-10 मिनट में मन शांत हो जाएगा, विचार के परे हो जाता है, फिर एकदम मन में शांति, सुकून, शरीर में बल, ये सब प्राप्त होने लगता है। तब वही वर्कर जो घर भागने की चक्कर में था 2-3 बजे, अब वो 7 बजे तक बैठ के काम करने के लिए उतनी ताकत हो जाती है, मन भी होता है उसको, क्यों, उत्साह है मन में, थकान नहीं है शरीर में, थकान दूर हो गया। ये प्रयोग हमने क्या, बहुत दुनिया भर के कंपनी ने अभी इसको अपनाया। आज देखिए 2 बिलियन लोग, दुनिया का 1/3 लोग ध्यान कर रहे हैं, ये तो कभी सोच भी नहीं सकते थे पहले, आज पूरी दुनिया में ध्यान का इतना बड़ा महत्व को लोगों ने समझा है। तो मैं ये कहूँगा आप भोजन के लिए 1.5-2 घंटे तो देते ही हैं, उसमें बोलो 10-15 मिनट बैठ के सब समूह में ध्यान करो, फिर खाना साथ में खा लो, आप देखिए कितना बड़ा परिवर्तन होता है। हम लोगों को रोटी कपड़ा मकान तो देते हैं, मगर उनकी मन की स्थिति पर कोई ध्यान नहीं देता। मन में गुस्सा है, मन में व्यथा है, किसी के प्रति द्वेष है और बेचैनी है, वो आदमी ना स्वस्थ रहता है ना चैन से जी पाता है। इसलिए आज वेलनेस के नाम से यूनाइटेड नेशन से लेके पूरी दुनिया में भारतीय अध्यात्म को, ये ध्यान का, मेडिटेशन को एक स्थान उन लोगों ने दिया है। या आप लोग कुछ प्राणायाम करिए, थोड़ी देर ध्यान करिए और देखिए आपके भीतर कितना उत्साह है, कितना कमिटमेंट आता है, कितना धैर्य बढ़ता है, ये सब बातें समझना। गुरुजी, पर मुझे ये सख्त परेशानी हो रही है कि जो अमीर हैं, जो मिडिल क्लास हैं, जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं, वो रिलेट नहीं करते हमारे एक्सट्रीमली पुअर, जो सख्त गरीबी है, और लगभग 350 मिलियन लोग हैं जो बहुत ही गरीब हैं, पर हम रिलेट नहीं कर रहे। नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए हमारे जितने सेवा का प्रकल्प है, हजारों लोग जुड़ते हैं, मिडिल क्लास के लोग जुड़ते हैं और गरीब से गरीब व्यक्ति भी उसमें शामिल हो रहे हैं, तो हमारा अनुभव तो अलग है। हाँ, आप जो कह रहे हैं सही है, कुछ कुछ अंश में कुछ कुछ लोगों संवेदनशील नहीं है, खासतौर से शहर में रहने वाले, क्यों, खुद ही उलझन में पड़े हुए, खुद ही चिंता में। जो व्यक्ति खुद इतने चिंता में रहता है अपनी बात को लेके, वो दूसरों के प्रति संवेदनशील होता है, ऐसा है सोचना भी हमारा गलती होगी, क्यों, खुद ही बीमार है, खुद ही दुखी है, और दुखी आदमी दूसरों के तरफ आंख उठा के देखता नहीं, ये बात दिखता है। मगर यदि उनको ऐसे वो इस लोगों के संपर्क में आए जो सामाजिक सेवा कर रहे हैं, भारत में हजारों एनजीओस हैं जो समाज सेवा में जुटी हुई है, लगी हुई है, और इन एनजीओस के साथ मध्य वर्ग के लोग ही काफी लोग जुटे हुए हैं। हाँ, कुछ ये बात भी है, सही है, कुछ लोग इनसेंसिटिव हैं, कुछ लोग अपने ही छोटी दुनिया में रहते हैं, दूसरों से रिलेट नहीं करते, मगर वो एक दूसरे पहलू आप देखेंगे, बहुत लोग इसमें आगे भी बढ़ रहे। देखिए हमने अभी
43 रिवर्स का रिजुविनेशन किया महाराष्ट्र कर्नाटक में। सारे पब्लिक जुड़ गई साथ में, गांव के लोग जुड़े, शहर के लोग जुड़े, यंग लोग जुड़े, नहीं तो बड़ा काम संभव नहीं होता। उनको इंस्पायर करने वाले चाहिए, आप लोग जैसे सब उनको इंस्पायर करेंगे और अधिक लोग साथ में जुड़ने लगेंगे। थैंक यू। अब आपके समक्ष आएंगे डॉक्टर ए के त्यागी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हल्दीराम ग्रुप। त्यागी सर। गुरुजी सादर प्रणाम। ये मेरा सौभाग्य है कि आज आपसे बात करने का मौका मिला। आपके बारे में बहुत सुना है और हमारी पूरी फैमिली ही आर्ट ऑफ लिविंग को फॉलो करती है और आपके हम काफी बड़े भक्त हैं। तो गुरुजी इसमें मैं थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन पूछना चाहूंगा आपसे अदर देन कोविड। मेरा पहला क्वेश्चन है सर, हाउ टू क्रिएट ए बैलेंस बिटवीन स्पिरिचुअल ग्रोथ एंड मटेरियलिस्टिक ग्रोथ। कैन वी मेक both these pillars of the life complementary to each other? हाँ, they are complementary. ये दोनों एक दूसरे के पूरक है। Spiritual life माने क्या? जिसमें आपको अंदर सुकून है, प्रसन्नता है, तृप्ति है, संतोष है और सबके प्रति सद्भाव है, प्रेम है। जब ये होता है, आप थोड़ी थोड़ी देर रोज ध्यान करेंगे, कुछ देर बैठ के मंत्र जाप करेंगे, मंत्र सुनोगे, इससे क्या होगा, ऊर्जा बढ़ती है। ऊर्जा बढ़ता है तो शरीर मजबूत होता है, नंबर वन। दूसरा, मन साफ रहता है, मन बड़ा साफ और हल्का रहता है, भारी नहीं लगती मन में। तीसरा, बुद्धि तीक्ष्ण होती है। कोई भी चीज आप देखेंगे तो आप एकदम पकड़ोगे उसको, क्योंकि तो बुद्धि में भी ताजगी होती है, फ्रेशनेस होता है, तो तीक्ष्णता आती है। फिर अंदर से बहुत अच्छा भाव रहता है। फिर डायनेमिज्म, इतना काम करने के लिए आपके भीतर एनर्जी महसूस होने लगता, ऊर्जा महसूस होने लगती है, ताकि फिर आपको थकान नहीं होगी। जब भी आप थकते हो ना, 20 मिनट बैठ के ध्यान कर लीजिए और उसके बाद देखिए कैसे थकान दूर हो जाता है। It will also increase the work efficiency. हाँ, ये work efficiency. It will also increase the work efficiency. Definitely, definitely. It definitely. We will send you if you want. हमारे पास कई experiments किया हुआ है। Productivity increase होता है, efficiency increase होती है, वर्कर्स जॉब सेटिस्फैक्शन इंक्रीज होता है। देयर आर नंबर ऑफ थिंग्स दैट हैज कम अप ऑन दिस रिसर्च। हम आपको वो सब आप नेट में देखे ध्रुव भेज देंगे। ध्रुव आप भेजो वो सब रिसर्च का वर्क हुआ ना जी। कैसे काम में नौकरी में, इसीलिए देखिए अमेरिकन एक्सप्रेस ये बड़े बड़े कंपनीज क्यों इसको ले रहे हैं, because it is increasing efficiency in working, it is bringing their people into more focused attention, kaam karne mein logon ko man lagta hai, ye sab ka thank you so much guruji, my aapne bahut acche tarike se answer kiya aur definitely jo aapne guideline di hai isko hum apni practical life mein follow karenge. mera dusra question hai sir, can we change destiny through our effort and valor, and what are those hardcore things that do not change in our destiny? Destiny में कुछ हम बदल सकते हैं और कुछ तो बदल नहीं सकते। जैसे आपका कद आप नहीं बदल सकते हैं, मगर आपका वजन आप बदल सकते हैं। ऐसे कुछ कुछ बदल नहीं सकते, कुछ कुछ जरूर बदला जा सकता है। थैंक यू सर। एंड माय थर्ड क्वेश्चन इज हाउ टू बिकम बिहेवियरली सेंटर्ड इन लाइफ। कि अगर मान लिया आपको खुशी होती है तो हम बहुत ज्यादा खुश ना हो, दुख होता है तो बहुत ज्यादा दुख ना हो, हम अपनी लाइफ को कैसे सेंटर कर सकते हैं जो एक बिल्कुल इन बिटवीन काम करे। ध्यान करने से
मन एकदम सेंटर हो जाता है, सेंटर हो जाएंगे। और सर दिस मेडिटेशन आल्सो इंक्रीज द इम्यूनिटी ऑफ द पर्सन? क्या माने मेडिटेशन? मेडिटेशन से हमारा इम्यूनिटी 5 गुना बढ़ता है, 5 गुना। जी जी, आपका मैं आधा मिनट लूंगा। मेरा बेटा है, ये माइक्रोसॉफ्ट में काम करता है और आपके बेंगलोर आश्रम में ये हर महीने में एक या दो बार जाता है और आपसे इनडायरेक्टली काफी मिला है, तो ही विल आस्क ओनली वन क्वेश्चन। गुरुजी जय गुरुदेव। हां हां गुरुजी, बिफोर दिस कोरोना वायरस थिंग वी यूज्ड टू कम एंड मीट यू फॉर एनी प्रॉब्लम दैट वी यूज्ड टू हैव। नाउ अब कोरोना, अब तो इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, वी आर नॉट एबल टू मीट यू। हाउ कैन वी कनेक्ट टू यू? हाउ कैन वी हैव अ कम्युनिकेशन विद यू? I am connected. See, I am connected through emails. ये सब करो और तुम मन में सोचो तभी हो जाता है कि नहीं, बताओ? होता है ना, अपना कनेक्शन सब टेक्नोलॉजी से भी ऊपर है। मन का कनेक्शन है, आत्मा का कनेक्शन है। तो तुम जो अपने मन में सोचोगे करोगे वहीं से होगा। वैसे आपको लगता है कि ईमेल भेजना करो। अच्छा, अभी हमने ये क्या भारत में अपना एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सृजन किया है, इसका एलिमेंट्स नाम रखा, और देखने में गणेश जी लगेंगे, ELYMENTS। तो आप सब लोग भी इसको डाउनलोड कर लिए। ये जो व्हाट्सएप होता है ना, व्हाट्सएप का सब काम वो करता है। वीडियो कॉल भी कर सकते हैं आप, कॉल भी, ऑडियो भी कर सकते हैं। इसका पूरा डेटाबेस भारत में रहेगा, भारत बाहर नहीं जाएगा इसका। ये भारत के ही लड़कों ने इसको सेट किया है और बहुत कम समय में ये अपना ऐप बन गया है। सुपर ऐप होएगा ये, भारत का सुपर ऐप होगा। इसके जरिए व्यापार भी हो सकता है, इसके जरिए मैसेजेस भी हो सकती है, फोन कॉल्स भी हो सकता है, सब कुछ। आप लोग भी डाउनलोड कर लीजिए, अपने सब वर्कर्स को बोलिए। नहीं तो हम व्हाट्सएप में जाते रहते हैं, उसका सारा डेटा बैंक विदेश जाता है। नहीं, फाइनली गुरुजी थैंक यू सो मच, आपने बहुत अच्छे आंसर दिए और डेफिनेटली हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसे फॉलो करेंगे और आपके मेडिटेशन को अपने वर्कर में और उसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएंगे। थैंक यू सो मच, और ये मेरा सौभाग्य है आज आपसे डायरेक्ट इंटरेक्ट करने। थैंक यू सर। गुरु जी, मेरा छोटा सा आपसे प्रश्न है, अगर आप इजाजत दें तो। गुरु जी, योगा बॉडी के लिए है, मेडिटेशन हमारे माइंड के लिए है, हम इन दोनों के बीच में इक्विलिब्रियम कैसे मेंटेन करें और अपनी सोल को, हाउ डू वी कनेक्टेड टू द सुप्रीम पावर? गुरुजी, यू आर ऑलरेडी कनेक्टेड टू द सुप्रीम पावर। हमको ये लगे कि हम उससे अलग है, ये हमारा भ्रम है। मछली पानी में रहती है, मछली पूछे मैं पानी से कैसे कनेक्ट हूँ? क्या कहोगे? तो कह रहे भाई थोड़ा जाके देखो, तुम मछली हो, ऐसे तुम मनुष्य हो तो तुम परमात्मा की सत्ता में ही रहते हो, तो उसके बाहर ना कोई दर है ना कोई दरवाजे है, उससे बाहर कोई जा ही नहीं सकते। हाँ, परमात्मा में रहते हुए परमात्मा का अनुभूति क्यों नहीं हो रही है? क्यों हम मन में इतना व्यस्त होते हैं, पुरानी बातों को लेके दुखी रहते हैं, आगे वाली होने वाली बातों को लेके आशंका में डूबे रहते हैं। इन दोनों को दर किनारे रख दे और थोड़ी थोड़ी देर बैठ के शांत हो जाए तो तुमको पाओगे तो अरे भाई, वो दुनिया का मालिक यही बैठा है, हमारे भीतर यही हो। हाँ, तो वो आपको अपने आप अनुभव में आएगा। इसीलिए ध्यान मूल है, ये एक सुगम मार्ग है। आप भक्ति भी लो, भक्ति करते करते भी, भक्ति के बाद क्या होता है, मन स्तब्ध होता है, शांत हो जाता है, ध्यान में उतर जाता है। चाहे भक्ति से करो, चाहे ध्यान से करो, या ये जाके देखो ये सारा सपना है। आज तक जो भी हुआ ये सब सपने से कुछ अलग है क्या?
सपना नहीं लग रहा है क्या? देखो आप स्कूल गई, कॉलेज गई, क्या क्या हुआ जीवन में, अच्छे दिन हुए, बुरे दिन हुए, ये सब सपना जैसा है। उसको देखने पर भी वही ज्ञान है। ज्ञान माने क्या? ये सब सपना है, पूरा जीवन एक खेल है, सपना है, उसमें हम भी खेल रहे हैं। इतना जान लेना भी मन को स्थिर कर देता है। तो ज्ञान से या भजन से, गान से या ध्यान से, और तीनों साथ मिला के लेके चले तो बहुत बहुत ही सुंदर हो जाते। थैंक यू गुरु जी। एक बस लास्ट एक प्रश्न मैंने अपने पिताजी जो शिमला में हैं उनसे पूछ पूछ के उनको परेशान कर दिया। उन्होंने बोला मेरे पास इसका आंसर नहीं है, आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है, गुरुजी से पूछिए। सर ये पैंडेमिक में हम लोग सब लोग अलग अलग फेजेस से निकले। पहले हमने एकदम डिनाई कर दिया कि ये तो है ही नहीं, हमारे तक तो नहीं आएगा। फिर हमको गुस्सा आया कि ये कैसे हो गया। फिर हमको दुख हो गया जब हमने देखा कि बहुत लोगों को हो रहा है, बहुत लोगों की जाने जा रही है। फिर हम एकदम दुख में चले गए। फिर हमें डर लगना शुरू हो गया क्योंकि नजदीक आता गया तो हमें लगा कि ये तो पहुंच रहा है हमारे पास। और अब हम ऐसे सिचुएशन में हैं गुरुजी कि हमने इसको एक्सेप्ट कर लिया है कि ये है और हमको इसके साथ ही रहने का है काफी देर तक। तो गुरुजी मेरा ये प्रश्न है कि हम हमारे को ऐसी विजडम कैसे आए कि हम ये सब पेनफुल प्रोसेस से ना गुजरे और जो अंतिम शर्म है जो आना ही है और हमें एक्सेप्ट करना ही है, ये हमें पहले ही पता चल जाए गुरुजी और हम उसको एक्सेप्ट कर लें। देखिए समय बहुत बड़ा सीख देता है। जो शुरू शुरू में जिससे घबराहट होता है, समय बीतने से उससे घबराहट नहीं होता। फिर तो इसलिए बोलते कालाय तस्मै नमः, काल को बड़ा नमस्कार है। क्यों? काल के काल महाकाल साथ में है। महाकाल जब है तो वो धैर्य भी आ जाता है, बुद्धि में प्रकाश भी होने लगता है और जीवन में प्रेम का भी प्रस्फुरण होने लगता है। जी गुरुजी, धन्यवाद गुरुजी। ध्रुव, सो रिक्वेस्ट एनी पैनलिस्ट दे हैव एनी स्पॉन्टेनियस क्वेश्चंस और वी हैव रिसीव्ड मेनी मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम द प्लास्टिक एमएसएमई। Can we take a few of them? Yeah, एक दो तो ले लेना, बोल दो। Guruji reply, you replied everything, everyone. It is already covered. Yeah, already covered. Okay, ऐसे कुछ हो तो आप हमको भेज देना है, मेल कर देना, मैं बीच बीच में सत्संग में और उसमें बोल के फिर I will answer all of those things. Guruji, अभी हमारे साथ हजारों customers and plastic processing company live जुड़ी हुई है और सब वो meditation के लिए wait कर रहे हैं। तो उससे पहले थोड़ा वो meditation के लिए आप बात कुछ करेंगे, because सब थोड़े confused है। देखिए meditation माने कोई effort नहीं है। अक्सर हम समझते हैं ध्यान माने बहुत प्रयत्न करो, मन को एकाग्र करो, ये करो वो करो, ये सब नहीं। ध्यान क्या है? विश्राम करना, सजगता पूर्वक विश्राम को ही ध्यान दो। इसमें हमें कुछ करना नहीं है। सबसे पहली बात, मेडिटेशन इज एफर्टलेस। द फर्स्ट थिंग फॉर मेडिटेशन, यू सिट कंफर्टेबली and close your eyes and don't do anything. कुछ भी नहीं करने का नाम है ध्यान। अच्छा, हम instruction देते जाएंगे, उस instruction को भी ऐसा मत सुनिए जैसे कोई व्यापार की बात या कोई और चीजों की बात सुनते हैं पूरे दिमाग से। ऐसा नहीं सुनना है। instruction को कैसे सुनना है? जैसे संगीत सुन रहे हो, relax कर लिया, संगीत बज रही है तो आप ऐसे सुन रहे हैं। इस तरह से इंस्ट्रक्शन को भी बड़ा लाइटली सुनना चाहिए। लिसन टू इट विद लाइट हार्टेडनेस, नो दैट देयर इज नो एफर्ट। एंड थर्ड थिंग इज व्हेन थॉट्स कम, डोंट ट्राई टू चेस देम आउट। कोई विचार आते हैं तो हम डंडा लेके उसको भगाने लग जाते हैं,
वो और बड़ा भूत बन के वापस आ जाता है, तो जाता तो नहीं है, परेशान हो जाते हैं। इसलिए यहाँ क्या करते हैं, आराम से बैठे, जो भी विचार आए उसको भी गले लगा लो, बुरे विचारों को भी ले ले। आप ये समझिए आप अग्नि जैसे, वहां कोई भी पत्ता डाले लकड़ी डाले अग्नि क्या करती है, किसी को फेंकती है क्या बाहर, नहीं, खाके भस्म कर देती है। ऐसा ही हमारी चेतना भी आग है, अग्नि है। तो यहाँ कोई भी विचार आए उसमें आहुति दे दीजिए, आराम से बैठ जाए, अच्छे बुरे सभी विचारों को गले लगाते जाइए, उसको रोकना नहीं ठोकना नहीं। आप देखिए कैसे ध्यान आपके भीतर होने लगेगा। हाँ, मुख्य बात है एफर्टलेसनेस, इसका कोई प्रयत्न नहीं करना, ठीक है। अभी थोड़ी देर में, दो मिनट में अपना, एक डेढ़ मिनट में ध्यान शुरू करते हैं। Let us sit comfortably, easily, आराम से बैठ जाए। Let us start again today by shaking our hands, हाथों को झाड़िए, झाड़ते जाइए, आंखें बंद करके हाथ को झाड़िए। Close your eyes and feel the movement of your hands. Shake your hands with your eyes closed. You may shake your head also. That is good. Let us shake our head. Move our head right and left, up and down, right and left, up and down. Shake your head and keep moving your hand. Synchronize your hand movement and your head movement. सिर को हिलाइए और हाथ को हिला रही है, लयबद्ध तरीके से करते जाइए, आंखें बंद रखें। अब आप विश्राम करें, हिलाना डुलाना बंद कर दें। Now let us stop moving and shaking and place your palms on your lap and sit with your eyes closed. हथेली को खुला रखें, अपने गोद में रख लीजिएगा, आंखें बंद रखें, चेहरे में एक मुस्कान हो। Keep a smile on your face. Notice that little sensation that's going around in the body. शरीर में जो झंझनाहट हो रही है, हिलाने से और स्थिर रहने से जो झंझनाहट शरीर में हो रही है, उस पर गौर करें। अब हम ओंकार का ध्वनि करेंगे और शरीर के एक एक कण को उस ध्वनि से धो ढालेंगे, उस ध्वनि से हम शक्तिवान बनाएंगे। लेट अस एनर्जाइज अवर होल बॉडी विथ चैंटिंग ओम 3 times एंड लेट अस क्लेंज एवरी सेल ऑफ अवर बॉडी एंड एनर्जाइज इट साइमल्टेनियसली। रीढ़ की हड्डी सीधा रहे, शरीर स्थिर है, सांस लीजिए। You are not only chanting the sound, but you are feeling it from your whole body. आप सिर्फ नाद ही नहीं कर रहे हैं, उस नाद को पूरे शरीर से स्वीकार भी कर रहे हैं। शरीर को स्थिर रखें, मन ही मन शरीर को सम्मान करें।
आदर पूर्वक अपने ही शरीर को आप देखेंगे मन ही मन, मेंटली गेज एट योर बॉडी विथ रेवरेंस, ऑनर योर ओन बॉडी, हैव रेवरेंस फॉर योर ओन बॉडी. दिस बॉडी ऑफ yours बिलोंग्स टू द नेचर, बिलोंग्स टू द divine. इट्स गिवन टू यू फॉर ए पीरियड ऑफ टाइम, कुछ समय के लिए आपको दी गई है यह शरीर. वाक्यों में ये ईश्वर का संपत्ति है. ऑनर योर ओन बॉडी फ्रॉम टॉप टू बॉटम एंड फ्रॉम बॉटम टू टॉप, सिर से पांव तक, पांव से सिर तक, शरीर को मन ही मन सम्मान करें, आदर करें, सत्कार करें. जैसे किसी पवित्र ग्रंथ को आप दोनों हाथ से उठाते हैं या सम्मान पूर्वक देखते हैं, रखते हैं, ऐसे ही सम्मान यह शरीर को देंगे अभी. द सेम रेवरेंस यू गिव इट टू एनी होली स्क्रिप्चर्स और बुक, यू हैव द सेम रेवरेंस टू योर ओन बॉडी राइट दिस मोमेंट, नॉट टुमोरो और एनी अदर डे, जस्ट नाउ हियर. हैव रेवरेंस your own body as you would do any sacred text or symbols. That is done, now relax. वो तो कर लिया है, अभी विश्राम करें मुस्कान के साथ. एक बड़ा महत्वपूर्ण काम करने के बाद जैसे आप खाली हो जाते हो, विश्राम करते हो, ऐसे इस वक्त विश्राम कर. आफ्टर अकॉम्प्लिशिंग एन इम्पॉर्टेंट वर्क, हाउ यू रिलैक्स इन द सेम वे जस्ट नाउ, रिलैक्स दैट योर जॉब इज अकॉम्प्लिश्ड. You are reposing in yourself just this moment. इस वक्त अपने आप में विश्राम कर रहे हैं. एक बड़ा काम संपन्न हो चुका है. A big job is accomplished. This moment is a time for relaxation. Your mind has become empty. Your body is relaxed. मन को खाली कर दे, अभी शरीर को विश्राम दिला दे. एक और गहरी सांस लीजिए और छोड़िए. टेक अनदर डीप ब्रेथ इन एंड लेट गो. नाउ प्लेस योर अटेंशन ऑल अराउंड योर हेड. पूरा सिर और उसके चारों ओर अपना मन को रखें. कीप योर अटेंशन अराउंड योर हेड. Another deep breath in and let go.
एक और गहरी सांस लीजिए और छोड़ते हैं। सिर में कई संवेदनाएं उठ सकती है, कई भावों की लहर उठ सकती है, उठने दें उसको, रहने दें। इन दिस हेड मैनी सेंसेशंस माइट अराइज और फीलिंग्स मे राइज अप, लेट इट बी। A feeling of contentment or disappointment, expectations and feverishness. All different emotions, tensions, all this can show up. Just let them be. तरह तरह की भाव, सकारात्मक नकारात्मक भाव इन्हीं मस्तिष्क में घूमते रहे हैं। भूतकाल में इसी मस्तिष्क में तनाव भी, तृप्ति भी, असंतुष्टि भी, नाराजगी भी, सब घूमते रहे। रहने दें उन सब। नाउ ब्रिंग योर अटेंशन टू इन बिटवीन द आईब्रो, लिटिल डीपर देयर, ए टाइनी पॉइंट in between the eyebrow, about an inch deeper. एक अंगुल भीतर गहराई में एक छोटी सी बिंदु पर अपना ध्यान लेके आए। एक ही तरंग है जो कभी तनाव बन जाता है, तभी खुशी, तभी नाराजगी, गुस्सा, तभी करुणा, कभी प्रेम, कभी आनंद, कभी दुख। वो सब रूप को रहने दें, अपनी चेतना को दोनों भुवों के बीच में एक अंगुल अंदर एक छोटी सी बिंदु पर केंद्रीकृत करें। कीप योर अटेंशन ऑन द टाइनी लिटिल स्पॉट, ए टाइनी स्पॉट विच यू डोंट इवन सी, कांट इवन सी इट, बट जस्ट फील इट। You may not be able to see it, just feel a tiny spot. एक छोटी सी बिंदु दिखती भी नहीं होगी, मगर अनुभव कर सकते हैं, उसका महसूस करें। और थोड़ा जोर दे उसपे। Give little more attention there. And let go. छोड़ दें। अब मन को चारों ओर फैलने दें। Let the mind fly into all directions. Expand. Again bring back to the point. फिर से वो बिंदु पर आ जाइएगा।
शंख और घंटा नाद पूरे मस्तिष्क को साफ कर दे रहे। The sound of conch and bell is clearing our head of all the negativity, clearing our head. And relax. सूक्ष्माति सूक्ष्म बिंदु मस्तिष्क के भीतर कहीं पर भी एक सूक्ष्माति सूक्ष्म बिंदु का अनुभव करें, उसका आदर करें और स्वागत करें। With reverence, identify tiny dots somewhere deep in the mind, anywhere in the mind, a tiny dot. Just feel it, you may not see, just feel it. As you do this, if you feel some tension somewhere in the body, just be with it and let go. Let go and relax. When you relax, your mind flies around, spreads all around the room. Your mind expands and expands and expands. Become aware of the vastness of the mind and the tiny dot. The smallness of it simultaneously. Now let go of all your efforts. आपका विकसित स्वरूप और अति सूक्ष्म स्वरूप दोनों को एक साथ देख लें। आप अणु से भी अणु हो और महत से भी महत हो, अति विशाल भी हो अति सूक्ष्म भी। मन अति सूक्ष्म भी है आपका, उसका अनुभव ही करें, देखने की चेष्टा ना करें। और आप विशाल से भी विशाल और बृहत,
इस वक्त शरीर का और किसी भाग का कोई भान नहीं है. दिस मोमेंट यू आर नॉट इवन अवेयर ऑफ अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी. इफ इट कम्स अप लेट इट बी, इट इज ओके. Nothing to do and nothing to know either. Just let the mind relax more. Let the mind expand more. शांति शांति शांति. धीरे धीरे शरीर और परिसर के प्रति सजग हो जाए. गहरी मुस्कान के साथ सांस लीजिए और छोड़िए. इस वक्त आपकी आंख भी मुस्कुरा रहा है, कान तक आपकी आंख की मुस्कान चली है.
शरीर और परिसर के प्रति सजग हो जाएं, बिकम अवेयर ऑफ योर बॉडी एंड सराउंडिंग. Take another deep breath in and very slowly and gradually as you breathe out, may open your eyes. If you feel like lying down and resting for 5-10 minutes, you may do so. Abhi late ke 5-10 minute aapko vishram karne ka man ho to zarur karein. For more videos on Insights with Nidhi Varma, please click the playlist tab on your left, and please subscribe to our channel by clicking our logo on the right. Do press the bell icon to never miss a video.